हर हर महादेव। क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग भी ठीक होंगे। महादेव जी की कृपा आप लोगों को बनी रहे। आप लोगों से एक निवेदन कर रहे हैं कि चैनल हमारा ज़रूर देखिए और हमारा वीडियो ज़रूर देखिए, और इसमें कुछ चीज़ें हम ऐसी बता रहे हैं जो निश्चित रूप से सबके घरेलू उपयोग में आती हैं, और इसका प्रयोग करके आप लोग लाभ लीजिए। क्योंकि सारी जड़ी बूटियाँ जो भी हम आज तक बताए हैं या बता रहे हैं, सारी जो है परीक्षित हैं और परीक्षण की हुई चीज़ें हैं। इसका बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा, और आयुर्वेद का कहीं किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। कहीं न कहीं एक जड़ी बूटी का आप प्रयोग करते हैं तो यह हज़ारों जगह काम करता है और इसका हज़ारों जगह लाभ मिलता है। इसका प्रयोग आप लोग निश्चित रूप से निसंकोच होकर के कर सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। आज हम कचूर के विषय में बता रहे हैं, जो अपने गांव देहात में भी पाया जाता है। इसको सफ़ेद हल्दी के नाम से लोग जानते हैं। बड़ी बड़ी अदरक के तरह से होता है, हल्दी की तरह से बड़ी बड़ी होता है। हल्दी पीला होता है, कचूर सफ़ेद होता है और बहुत अच्छा महकता है, इसमें खुशबू भी आता है। कचूर का सेवन हम क्वाथ बना करके कर सकते हैं। कचूर के सेवन से पाचन शक्ति मजबूत होती है। श्वास, दमा, खांसी, अस्थमा, ये सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं। भोजन अपच अगर जो है ज़्यादा आदमी खा लिया हो, अपच की शिकायत हो, उसमें भी कचूर जो है काम करता है। गैस बनता हो, पेट न साफ होता, उसमें भी कचूर बहुत अच्छा काम करता है। बाल में अगर रूसी हो गई हो, बाल झड़ रहा हो, उसमें भी कचूर बहुत अच्छा काम करता है। इसके अलावा अक्सर देहात में आप लोग देखते होंगे कि चेचक को हम छोटी और बड़ी चेचक दो प्रकार की होती है। इसको हम देहात में माता जी के नाम से जाते हैं कि हमारे वहाँ माता जी निकल गई, माता जी निकल गई, लोग कहते हैं। तो अक्सर कचूर का प्रयोग जो है पानी छानने में किया जाता है। लोग पानी छानने के लिए, जब वह चेचक शांत हो जाता है तो लास्ट में लोग पानी छानते हैं, तो पानी छानने के लिए कचूर का प्रयोग किया जाता है। तो कचूर का बहुत अच्छा गुण है और बहुत अच्छा लाभ है। कचूर का प्रयोग हर तरह से कर सकते हैं, और इसका भी जो है च्यवनप्राश में बहुत अच्छा उपयोग किया जाता है और बहुत अच्छा गुण है इसका आप लोग प्रयोग करिए, लाभ लीजिए। और हमारे चैनल को आप लोग जो नहीं सब्सक्राइब किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और कमेंट के माध्यम से आप जो भी मुझसे पूछना चाहें, कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो, श्वास, दमा, खांसी, स्नोफीलिया, टीबी या लिगोरिया की शिकायत हो, मासिक धर्म की शिकायत हो, या किसी प्रकार की कोई समस्या हो, स्पर्म की कमी हो, या गठिया बात हो, आम बात हो, साइटिका हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत अगर समस्या हो तो आप कमेंट के माध्यम से या फ़ोन करके मुझसे आप लोग पूछ सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। कभी भी आप लोग जो है निसंकोच होकर के आप लोग पूछ सकते हैं। और मेरे वीडियो को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक कमेंट करिए, और कमेंट के माध्यम से ज़रूर आप पूछिए। जय महादेव, जय महादेव।